الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه. وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. صدق الله مولانا العظيم. بزرگان محترم، برادران عزیز، معزز سامعین و سامعات، جہاں تک آواز سماعتوں تک پہنچ رہی ہے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ، سنہ سرکل انٹرنیشنل انسٹیٹیوٹ کے سرپرستی اور ان کے زیر سایہ ماہانہ سلسلہ ہمارے اکابر آپ کے خدمت میں پیش کیا جاتا ہے، جس میں مختلف آئمہ اکابرین تابعین کے حالات آپ کے گوشت گزار کیے جاتے ہیں. اسی سلسلہ کی کڑی آج کی نشست ہے، جس میں آج بھی اسی سلسلہ کو آگے جاری کیا جائے گا، اور دعا ہے اللہ تعالیٰ کہنے والے سننے والوں کو عمل کی توفیق نصیب فرمائے. بحمد اللہ تعالی، آج جس عظیم مستی کے زندگی کے چند گوشوں کو پیش کرنا مقصود ہے، وہ کسی تعارف کی محتاج نہیں ہے. یہ الگ بات ہے کہ ان کا نام نامی تابعین کی فہرست میں تو نہیں آتا، لیکن ان کے بعد میں آنے والے ہیں. لیکن چار دانگ عالم میں، مشرق و مغرب، شمال اور جنوب میں ان کا ڈنکا بجتا ہے، اور ان کا نام سنتے ہی بڑا ادب احترام اور عجیب سی کیفیت جذبات پیدا ہو جاتے ہیں. دنیا ان کو محبوب سبحانی شیخ عبد القادر جیلانی رحم اللہ کے نام سے جانتی ہے. آج کی اس نشست میں ان کے حالات پیش کیے جائیں گے، اور اللہ تعالی ہمیں حضرت شیخ کی زندگی اور ان کے نقوش قدم پر چلنے کی، عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. ایسی انوکھی ہستیاں اور مبارک نفوس کتنے ہی عرصوں بعد آتے ہیں. آپ کی ولادت کی اگر بات کی جائے تو ابن کثیر کی روایت کے مطابق 470 ہجری میں جیلان کے مقام پر آپ پیدا ہوئے. اسی طرح سلسلہ نسب کی اگر بات کی جائے، 10ویں سلسلے میں آپ کا سلسلہ حضرت حسن بن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جا ملتا ہے، یعنی آپ سیدنا حسن ابن علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اولاد میں سے ہیں. 488 ہجری میں بغداد آپ تشریف لے گئے، اس وقت آپ کی عمر 18 سال تھی، اور یہی وہ سال ہے کہ جس سال امام غزالی رحمہ اللہ نے حق کی تلاش میں، جستجو میں بغداد چھوڑا تھا. اور بغداد پر خاص اللہ کی کرم اور عنایت یہ ہوا کرتی رہی ہے کہ جب وہ ایک جلیل و قدر امام
उलूम बहरुल उलूम से महरूम हुआ, तो दूसरा जलीलुल कदर मुसलेह दाई इलल्लाह वहां अल्लाह के हुक्म से पहुंच चुका था। बगदाद को अपना मस्कन बनाने के बाद शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमुल्ला बड़ी शौक लगन के साथ इल्म की तलाश में मगन हो गए। मुजाहिदात इबादात के बावजूद आपने इल्म हासिल करने में क़नात और ज़ोहद से काम नहीं लिया, बल्कि इल्म को उस जमाने के बाकमाल असातिज़ा फ़नून के माहिर उलामा शुयूख से कस्बे फैज़ हासिल किया, उस पर महारत हासिल की, उसको उरूज तक पहुँचाया। आपके असाज़ा में जो मिन जुमला अबुल वफ़ा रहीमुल्लाह इब्न अकील मोहम्मद बिन हसन बाकलानी अबू ज़िक्रिया तबरीज़ी रहमतुल्लाह अलैह मशहूर ज़माना आइम्मा फ़न का नाम आता है। तरीक पीरो तरीक़त की अगर बात की जाए तो मुसले शेख अबुल खैर हम्माद बिन मुस्लिम अद्दया से हासिल की, और जिनको अपने मुरीदीन की तरबियत करने में बुलंद मकाम हासिल था। बगदाद के अक्सर जो मशायख है सूफिया हैं वो इन्हीं के मुरीद रहे हैं। इसी तरह आपने बैत तो इरशाद तसव्वुफ सुलूक की मराहिल की जो तकमील है काजी अबू सईद मखजूमी के हाथों से पूरी। इस्लाह और इरशाद की तरफ भी हजरत मुतवज्जे हुए। जब ज़ाहरी उलूम हासिल कर लिए तो बयक वक्त मसनद दर्स पर भी हैं, मसनद इरशाद पर भी हैं, और अपने उस्ताद शेख मखज़ूमी के मदरसे में तदरीसी खिदमात भी अंजाम दे रहे हैं, और इसी के साथ साथ वाज़ो नसीहत की मजलिसों को भी कायम रखे हुए हैं। इन दोनों मसरूफियात के साथ साथ आपने मदरसा की तोसी की जरूरत पेश आ गई और इमारत में इजाफा कर दिया गया। अब इस कदर लोगों का हुजूम जम्मे गफीर होता था कि दिल धरने की जगह नहीं होती थी। बगदाद की पूरी आबादी आपके वाजो नसीहत सुनने के लिए, फायदा हासिल करने के लिए उमड़ आती थी। अल्लाह ने आपको ऐसी आपके बयान में जुबान में तासीर रखी थी, वजाहत रखी थी, जो वक्त के बड़े बड़े बादशाहों को भी हासिल हो। क्या शान है। मुग़नी जो किताब है इब्ने खुदामा फरमाते हैं कि मैंने किसी शख्स की आपसे बढ़कर दीन की वजह से ताजीम होते नहीं देखा, जो ताजीम हजरत शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमुल्लाह को हासिल, जिनको लोग गौसे आजम के नाम से भी जानते हैं। ये उस हस्ती के हालात चल रहे हैं। बादशाह वुजरा हुकाम उमरा नियाजमंद आपकी मजलिस में हाजिर होते थे, अदब से बैठते थे, उलमा फुकहा का कोई शुमार नहीं कर सकते। एक एक मजलिस में 400-400 दवातें गिनी गई, यानी इतने इतने लोग आते थे, जो बड़ी तवज्जो के साथ मशगूल होकर आपके मवाइज़ हसना कलम बंद किया करते थे। इसी मकसद से उनको लाया जाता था। अखलाक की अगर बात की जाए आप हद दर्जा आजी इंकिसारी तो बड़ी के पैकर थे। श्रद्धा तो है। एक बच्चा भी अगर छोटा आपसे बात करना चाहता, आप अदब ना से खड़े होकर उसकी बात सुनते थे और उसकी जरूरत को पूरा करते थे। गरीबों फकीरों के पास बैठा करते थे, उनके कपड़े खुद से साफ कर देते थे, हत्ता के हजरत उनकी जुएं भी निकाल देते। लेकिन इसके बरखिलाफ किसी मुअज्जज आदमी अरकाने सल्तनत तो हुकूमत की ताजीम में खड़ा होना गवारा नहीं करते। खलीफा की आमद होती तो कसदन दौलत खाने में चले जाते, उससे दूरी इख्तियार करते। यहाँ तक कि खलीफा अगर बैठ जाता फिर बाहर निकलते ताकि ताजीमन खड़ा ना होना पड़े। आपके हम असर लोग आपके हुस्न अखलाक बुलंद हौसला आजी इनकसारी सखावत ईसार ऊंची अखलाक की तारीफ में उनकी जुबानें नहीं थकती थी। फरमाते थे वो लोग कि भूखों को आप खाना खिलाते थे,
जरूरतमंदों पर बेदरेक खर्च करते थे। साहिब कलायतुज्जवाहिर लिखते हैं कि आपकी तरफ से ये हुक्म दिया गया था कि रात को एक वसी दस्तरखान लगाया जाए जिसमें मेहमानों की खातर तवाजो की जाए। हजरत खुद मेहमानों के साथ खाना तनावुल फरमाते थे। कमजोरों, गरीबों, तंग दस्तों के साथ बैठना पसंद करते थे और अपने तलबा की बातों को खंदा पेशानी से बर्दाश्त करते थे। हमेशा सब्र और तहम्मुल का दामन थामे रहते, हर एक से खंदा पेशानी के साथ पेश आते थे। हर शख्स ये समझता था कि हजरत उससे बढ़कर हजरत का कोई करीब ही नहीं और उनके यहाँ किसी की इज्जत नहीं है। जो साथी गैर हाजिर होते उनके हालात पूछते, अगर किसी के बारे में कुछ जान लेते तो अगर कुछ यानी उसकी अगर खामी या ऐब के बारे में मालूम होता तो उसको छुपाते थे। तो इतनी बड़ी हस्ती है जिनके करामात को भी जहूर हुआ, मौरखी ने इस पर इतफाक किया है। हाफिज इब्न तैमिया और अज़दुद्दीन इब्न अब्दुस्सलाम का कौल है कि हजरत शेख की करामात हद दर तवातुर तक पहुंच चुकी हैं। इनमें सबसे बड़ी जो करामत थी अल्लाह ने इनको जिससे नवाजा था वो मुर्दा दिलों की मसीहाई थी। उनमें जान फूंक डालना था, उनकी इस्लाह करना था। आपकी जिंदगी इस्लाम के लिए एक बहुत बड़ी बहार का मौसम था, फसले बहार थी। आपने दिलों की कब्रिस्तानों में नई जिंदगी डाल दी। आलम इस्लाम में ईमान और रूहानियत की नई लहर पैदा कर दी। हजरत शेख उमर कैसानी रहमुल्ला कहते हैं कि कोई मजलिस ऐसे नहीं होती थी हजरत के वाज की जिसमें अहले किताब गैर मुस्लिम इस्लाम कबूल न करते, और जो डाकू, बदकार, बदकुमाश, जराइम पेशा अपने गुनाहों से तौबा ना करते हो, हर मजलिस में ऐसा होता। जिबाई कहते हैं कि मुर्शिद शेख ने एक रोज फरमाया, हजरत शेख फरमाते हैं कि मेरी तमन्ना ये होती है कि मैं पुराने जमाने की तरह सहराओं जंगलों में रहूं, ना मखलूक मुझे देखे ना मैं उसको देखूं, लेकिन अल्लाह को अपने बंदों का नफा मंजूर है। मेरे हाथ पर 5,000 से ज्यादा यहूदी ईसाई मुसलमान हो चुके और अय्यार जरायम पेशा लोगों में से 1 लाख से ज्यादा ऐसे हैं जो मेरे हाथ पर तोबा कर चुके हैं। फरमाते हैं शेख, ये अल्लाह की बड़ी नेमत है, मेरा गमाल नहीं है, अल्लाह की आता है। इल्मी खदमात को अगर देखा जाए कि आप इस वाज़ व नसीहत के साथ दरस व तदरीस, इफ्ता, अकायद की दुरुस्तगी, मजहब अहले सुन्नत की नुसरत हिमायत से गाफिल नहीं थे। आपके उसूल और अकायद के बारे में भी पता होना चाहिए, आमतौर पर लोग इसमें उलझते हैं। आप इमाम अहमद बिन हम्बल और मुहद्दिसीन के मसलक पर थे, यानी शेख अब्दुल कादिर जिलानी का जो मसलक था वो इमाम अहमद बिन हम्बल की फिक्र के वकाई थे। यही वजह है कि अहले सुन्नत के मजहब और सलफ साहरीन के मसलक को आपसे बड़ी तकवीत हासिल हुई। और सबसे बड़ी बात थी कि इसके मुकाबले में एतकाद और बिदात का एक बाजार सर्द पड़ गया। मदरसा में एक एक सबक तफसीर का, हदीस, फिक्र, इख्तलाफ अइमा और उनके दलाइल पढ़ाते थे। सुबह शाम हदीस, फिका, मजाहिब अइमा, उसूल फिक्र और नहाफ के असबाक होते थे और हजरत जोहर के बाद तजवीद की तालीम देते थे। इसके अलावा इफ्ता की मशगूलियत थी। आमतौर पर आप फिका हम्बली और फिका शाफी के मुताबिक फतवा दिया था, यानी अपना मसलक उनका हम्बली था लेकिन फतवा वो शाफी के मुताबिक भी दिया करते थे। आपके वाकयात में से एक वाकया ये भी लिखा है कि एक शख्स जो एक इस्तफ्ता के लिए यानी फतवा पूछने के लिए आपकी खिदमत में हाजिर हुआ और कहने लगा कि एक शख्स ने कसम खाई है कि वो कोई ऐसी इबादत करे जिसमें इबादत के वक्त कोई और दूसरा शरीक ना हो। अगर उसने यह कसम पूरी नहीं की तो उसकी बीवी को 3 तलाक। उलमा ये सुनकर हैरत में पड़ गए, कौन सी बात हो सकती है ये जिसमें वो अकेला हो।
जब ये मसला हजरत शेख रहमुल्लाह के पास पहुंचा, आपने बेतकल्लुफ फरमाया मताफ इसके लिए खाली कर दिया जाए और 7 चक्कर खाना काबा का तनहा मुकम्मल करे। उलमा इसका जवाब सुनकर बेसाख्ता मुबारकबाद देने पर मजबूर हो गए। तौहीद को तस्लीम करना दिल से आपके अंदर बड़ा नुमाया था। आपने एक मजलिस में फरमाया, हजरत का वाज फरमाते कि जब बंदा किसी बला में मुब्तला किया जाता है तो पहले वो खुद उससे निकलने की कोशिश करता है, अगर निजात नहीं पाता तो मखलूक में से औरों से मदद मांगता है, मसलन बादशाहों, हाकिमों या दुनियादारों या अमीरों से, और दुख दर्द में तबीबों से। जब इनसे भी काम नहीं बनता इस वक्त अपने परवरदिगार की तरफ गिरिया उजारी हम्द व सना के साथ रुजू करता है, यानी जब तक अपने नफ्स से मदद मिल जाती है खल्क से रुजू नहीं करता, और जब तक मखलूक से मदद मिल जाती है खुदा की तरफ मुतवज्जे नहीं होता, फिर जब खुदा की तरफ से भी कोई मदद नजर नहीं आती तो बेबस होकर खुदा के हाथों में आ रहता है। हमेशा सवाल, दुआ, गिरिया जारी, सताइश, इजहार हाजतमंदी उम्मीद के साथ करता है, फिर खुदा उसको दुआ से भी थका देता है और कबूल नहीं करता, यहाँ तक कि जब उसके तमाम असबाब खत्म हो जाते हैं वो सबसे अलहदा हो जाता है, इस वक्त इसमें तकदीर कजा का फैसला नाफिज। अब अल्लाह देखते हैं कि ये इंसान सबसे नाउम्मीद हो गया, हर तरफ से इसकी कोई उम्मीद बाकी नहीं रही। शेख ने बगदाद में 73 साल गुजारे तकरीबन, और अब्बासी खुलफा में से 5 उनके सामने ही मसनत खिलाफत पर बराजमान रहे। हजरत के जो मवाइज और खुतबात को देखा जाए तो बड़ा ही पुरतासीर हुआ करते थे, और दिलों को आज भी अगर हजरत के मवाइज आप मलफूजात पढ़िए, किताबें मौजूद हैं जैसे मवाइज शेख अब्दुल कादिर जिलानी, तो आपको आज भी वो दिल को गरमा देते हैं, उसके अंदर आज भी वो जान असर नजर आएगा। एक असद रात गुजरने के बाद भी उनमें जिंदगी ताजगी महसूस होती है। जैसे अम्बिया अलैहिस्सलाम के नाबीन के कलाम की तरह ये मजामीन भी हर वक्त के मुनासिब और सामीन और मुखातिब के हालात के मुताबिक होते थे। आमतौर पर लोग जिन बीमारियों में मुबतला होते थे, जिन गलतियों गलत फहमियों का शिकार होते थे, उनका इजाला हजरत फरमाते थे। इसलिए आप हाजरीन, आपके इरशादात में अपने जख्म का मरहम, अपने मर्ज की दवा, अपने सवालात व शुभात के जवाब पाते थे। इसी वजह से उसकी तासीर जबरदस्त और नफा आम था। फिर आप जुबान मुबारक से जो फरमाते थे वो दिल से निकलता था, इसलिए दिल पर असर करता था। आपके कलाम में बेक वक्त शौकत तो अजमत भी है, दिल आवेजी और हलावत भी। आप जिस वक्त नमुदार हुए लोगों ने मुख्तलिफ इंसान और मुख्तलिफ हस्तियों को नफा नुकसान का मालिक समझ लिया था, असबाब को अरबाब का दर्जा दे रखा था। आपने इस फिक्र और सोच को बिल्कुल बदलने की कोशिश की। अपनी मजालिस में मवाइस के दौरान आप लोगों के सामने इसको वाजह फरमाते थे। जैसे हजरत का एक वाज है, फरमाते कि कुल मखलूकात को इस तरह समझकर बादशाह ने, जिसका मुल्क बहुत बड़ा और हुक्म सख्त और रोब दबदबा दिलाने वाला है, कल एक मखलूकात में से एक शख्स को गिरफ्तार किया गया। उसके गले में तोक और पैरों में कड़ा डालकर एक सनोबर के दरख्त में नहर के किनारे उसकी मोजें जबरदस्त पाठ बहुत बड़ा और बहुत गहरी भाव बहुत जोरों पर है लटका दिया, और खुद एक नफीस बुलंद कुर्सी पर जिस तक पहुंचना मुश्किल है तशरीफ फरमा है, और उसके पैरों में तेज नेजा कमान हर तरह के असले का अंबार है जिनकी मकदार बादशाह के सिवा कोई नहीं जानता। अब इनमें से जो चीज चाहता है उठाकर उस लटके हुए कैदी पर चलाता है, तो क्या देखने वाले के लिए बेहतर होगा कि वो सुल्तान की तरफ से नजर हटाले और इससे खौफ उम्मीद तर कर दे, और लटके हुए कैदी से उम्मीद रखे? क्या जो शख्स ऐसा करे अकल के नजदीक बेअकल है? एक दीवाना जो चौपाया और इंसानियत से खारिज नहीं है। एक दूसरे बाज में जो नजर नजर किताब में जिसका जिक्र किया, फरमाते हैं कि उस पर नजर रखो जो तुम पर नजर रखता है, उसके सामने रहो जो तुम्हारे सामने रहता है, उससे मोहब्बत करो जो तुमसे मोहब्बत करता है,
उसकी बात मानो जो तुमको बुलाता है, अपने हाथ से उसे दो जो तुमको गिरने से संभाल लेगा और तुमको जहल की गुमराहियों से निकाल लेगा और हलाकतों से बचा लेगा, निजासतें धोकर मैल कुचैल से पाक कर दे। दुनिया के मुतालिक आपका ये कहना था कि दुनिया से परस्तिश, दिली लगाओ, इसकी गुलामी, इससे इश्क करना, इससे मना फरमा। दुनिया के बारे में मजलिस में फरमाया कि दुनिया में से अपना हिस्सा इस तरह मत खा के वो बैठी हुई हो और तू खड़ा हो, बल्कि इसको बादशाह के दरवाजे पर इस तरह खा के तू बैठा हुआ हो और तबाक अपने सर पर रखे हुए खड़ी हुई और हो। दुनिया उसकी खिदमत करती है जो अल्लाह के दरवाजे पर खड़ा होता है, और जो दुनिया के दरवाजे पर खड़ा होता है उसको जलील करती है। खा हक ताला के साथ इज्जत व तवंगुरु के कदम पर। तसव्वुफ की अगर बात की जाए तो हजरत शेख कादी जिलानी दीन का गलबा चाहते थे, शरीयत इस्लाम की बालादस्ती चाहते थे, और हजरत फरमाते थे कि कोई इंसान दुनिया में अल्लाह की जमीन पर दीन को गालिब नहीं कर सकता। ये उसूल आज के मुसलमानों के लिए बहुत बड़े माना रखते हैं। फरमाते हैं कि जब तक कि ये इंसान अपने दिल की जमीन पर अल्लाह के दीन को नाफिज नहीं करेगा, दुनिया में नाफिज नहीं कर सकता। हजरत शेख के तरीके तसव्वुफ का मरकज और जौहर यही था कि मोमिन अपनी तमाम मर्जियों को अल्लाह की मर्जी में गुम कर दे, उसके तमाम ख्यालात, इरादात, हरकत, सकनात किताब और सुनत किताबें हो जाएं। आप जिस सुनत सिलसिला तरीकत के बानी थे उसके दो अहम अज्जा हैं, एक किताब सुनत की मुकम्मल पाबंदी और पैरवी, दूसरा अहकाम शरीयत की मुहाफ़ज़त इस तरह से की जाए कि उसकी रूह और उसके जौहर निगाहों के सामने हो। तो हजरत शेख को अल्लाह ने जो शख्सियत अता फरमाई, रूहानी कमालात अता फरमाए, मलका इश्तिया अता फरमाया, उसने जो है इस तसव्वुफ के सिलसिले को एक नई जिंदगी बख्श। इस सिलसिला के नामवर इमाम, मशहूर सिलसिला कादरिया के आप बानी हैं, बल्कि इस फन की नई तदवीन और तरतीब के सहरा आप ही के सर है। आपसे पहले इतना मुदविन मुरतब मुकम्मल इसको नहीं किया गया था, ना इसके अंदर इस कदर वसअत थी जितनी आपकी जिंदगी में। लाखों इंसान इस तरीके से फायदा उठाकर ईमान की हालत हलावत से वाकिफ हुए और जिंदगी और अखलाक से रास्ता हुए। आपका सानह वफात एक तवील मुद्दत आप दुनिया को अपने कमालात जाहिर और बातनी से मुस्तफीद फरमाते रहे और आलम इस्लाम में रूहानियत, रुजू अल्लाह का आलमगीर जज्बा पैदा करने के बाद 561 हिजरी में 90 साल की उम्र में दारे फानी से कूच कर गए। आप इस दुनिया से जब तशरीफ ले गए, लेकिन अपने पीछे दीन के दाइयों, नकुश अखलाक के मुरब्बियों की ऐसी जमात छोड़ गए जिन्होंने आपके काम को जारी रखा और मादियत और गफलत का मुकाबला करते रहे। मुआखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, वलाकुतु लिल मुत्तकीन, वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदिल अंबियाए वल मुरसलीन। या अल्लाह सबका सुनना आना कबूल फरमा, या अल्लाह जो कुछ कहा सुना गया अमल की तौफीक अता फरमा, या अल्लाह आलम इस्लाम पर रहम करम फरमा, खास तौर पर फलस्तीन के मजलूम मुसलमानों के लिए दुआ फरमाते रहे। या अल्लाह उनकी जब मदद मुस्तद फरमा, या अल्लाह उन यहूद बहबूद को तबाह बर्बाद फरमा, या अल्लाह जो लोग जख्मी हैं उनकी गैबी मदद फरमा, तमाम मुजाहिदीन फलस्तीन की या अल्लाह मदद मुस्तद फरमा, जितने हाजरीन हैं या अल्लाह सबके दिली तमन्नाओं को पूरा फरमा, सबके बीमारों को सेहत कामला नसीब फरमा, परेशान हालों को परेशानियों से निजात नसीब फरमा, या अल्लाह तमाम दीनी मराकज, मसाजिद, खानकाहों की या अल्लाह गरीब मदद फरमा, या अल्लाह इस इदारे सुना सर्कल को दिन दुगने रात चौगुनी तरक्की नसीब फरमा, हर किस्म के आस्तीन के से शरीरों के शर से इनकी हिफाजत फरमा, इनके तमाम मनसूबाजात को, तमाम मकासद को या अल्लाह गैब से पूरा फरमा, या अल्लाह जितने भी लोगों ने दुआओं के लिए कहा चाहा सबकी तमाम दुआओं को कबूल फरमा, या अल्लाह जो कुछ या अल्लाह शेख के वाइस अर्ज किए गए या अल्लाह उसको अमल के में लाने की तौफीक नसीब फरमा। रब्बना तक़बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम,
وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين أجمعين.